नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोबाइल टेक आर के विश्वा। ये हमारे पास रेडमी का 9A होगा या 9 होगा, दोनों में से यही मॉडल होगा या 9i होगा। तो ये मेरे पास आया फ़ोन रिपेयर होने के लिए। इसमें रिंगर नहीं बज रहा है, यानी कि जो रिंगर साउंड है वो हमारा बज नहीं रहा है। यहाँ पे दिखाते हैं आपको हम। ये आप सुन रहे होंगे, स्पीकर वगैरह सारा लगा हुआ है इसमें, पर रिंगर नहीं आ रहा है। यहाँ से यहाँ तक ट्रैक भी हमारा सही है। अब देखिए, यहाँ पे हम सेलेक्ट किए हैं, किसी भी रिंगटोन सेलेक्ट कर लिए, ठीक है, अप्लाई हो गया। अब हम यहाँ पे अगर वोल्टेज चेक करेंगे, तो अभी हम आपको वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं और प्लस आपको हम चेक करके दिखाते हैं कि हमारा किस चीज़ से फॉल्ट हो सकता है। तो यहाँ पे हमने एक इस पे सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, और यहाँ पे हमारा दिया गया है रिंगर आईसी। तो यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे हमारा वोल्टेज आउट कर रहा है, ठीक है, दोनों पे हमारा वोल्टेज आउट कर रहा है। अब इसका मतलब ये है कि ये हमारा रिंगर आईसी हमारा सही है, इससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो प्रॉब्लम है वो सीधा पावर आईसी से है, ठीक है। इस पावर आईसी को हमें रिप्लेस करना पड़ेगा, क्योंकि ये पहले वाटर डैमेज हुआ था तो दूसरे शॉप पे रिपेयर हुआ है, उसके बाद ये मेरे पास आया। तो इसको हमें पहले बाहर निकालना है और दूसरा आईसी रिप्लेस करके हम देखते हैं। उसके बाद चेक करके देखेंगे कि नेट जो साउंड है हमारा वो आता है या नहीं। चलिए इसको बाहर निकालते हैं। चलिए आईसी हमने लगा दिया, यहाँ पे देख सकते हैं। और अब इसको चेक करके देखते हैं पहले। फ़ोन ऑन हो गया हमारा, अब इसको चेक करना है मेन। तो देख रहे होंगे आप, साउंड आ रहा है। अभी यहाँ पे हम रिंगटोन भी चेक करेंगे।
तो देख सकते हैं कि ये हमारा साउंड आने लगा है स्पीकर से, और ये प्रॉब्लम भी है था जो सॉल्व हो गया है। तो बस आपको यही करना है, अगर इस तरीके का फ़ोन आता है आपके पास तो पहले रिंगर आईसी के पास आप वोल्टेज चेक कर लीजिए। अगर आउट कर रहा है तो समझिए कि रिंगर आईसी हमारा डैमेज नहीं है, पावर आईसी से फॉल्ट है। बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।